بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى كل من دعا بدعوته واستنى بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده وَاجْتَبَاكُمْ وما جعل عليكم في الدين من حرج إلا تثبيت إبراهيم وسماكم المسلمين من, من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير قبل الكرام إنسان قول الله अच्छाई की सराहियत भी दी है और बुराई की सलाहियत भी दी है दुनिया में और कोई मखलूक ऐसी नहीं है इंसान और के अलावा जिसमें ये दोनों सराहियतें इतनी भरपूर तरीके पर रखी गई और इसीलिए इस इंसान की एक जरूरत है कि इसको कोई बताए कि तुम किस तरह अपनी जिंदगी गुजारो कि तुम्हारे अंदर की जो अच्छाइयां हैं वो बाहर आए बाहर से अच्छाइयां अंदर कम जाती हैं अंदर से अच्छाइयां बाहर ज्यादा निकलती हैं जमीन से जो गल्ला उगता है एक बीज बाहर से डाला जाता जा है जा। लेकिन पूरा खेत अंदर से निकलता है अगर अंदर जमीन के अंदर न हो तो वो कहां से निकले छुपा रखा है अल्लाह तला ने इंसान के काम आने वाली फायदा पहुंचाने वाली बहुत सी चीजें जमीन के अंदर छुपा रखी लेकिन एक सिस्टम बनाया है कि तुम तो उन चीजों को बाहर से निकालने की इस तरह की कोशिश करोगे तो वो चीजें अंदर से बाहर निकलेंगी जो चीज जहां पर अंदर नहीं होती वो बाहर से डालने पर भी नहीं निकलती इसीलिए जो तरक्की याफ्ता मुल्क है वहां पहले सॉयल टेस्टिंग होती है फार्मिंग से पहले और उस रिपोर्ट के हिसाब से लोग वहां फार्मिंग करते हैं कि किस चीज की यहाँ फार्मिंग की जाए और किस चीज की न की जाए पता लगाते हैं वो साइंटिस्ट लोग कि जमीन के अंदर यहाँ इस जमीन में क्या क्या छुपा हुआ है है क्या जो चीज अंदर होगी वही बाहर निकलेगी लेकिन लिए कोशिश करनी पड़ेगी अल्लाह इतनी मोहब्बत करता है अपने बंदों से क्योंकि अक्सर इस बात का एहसास होता है कि मोहब्बत को महसूस नहीं किया जा रहा है इस जमाने की एक बड़ी बीमारी है कि अल्लाह जो मोहब्बत अपने बंदों से करता है इस जमाने में अक्सर इंसान बशमूल हमारे आपके उस तरह महसूस नहीं कर रहे हैं उस मोहब्बत को जो वो हमसे कर रहा है जो उसे हमसे मुसलसल रहती है मुस्तकिल है उसको उस तरह महसूस नहीं किया जाता कोई माँ बाप अगर ये महसूस करें कि हमारी औलाद हमारी मोहब्बत को उतना महसूस नहीं कर रही तो माँ बाप का तो दिल इससे बहुत दुखता है अगर कोई माँ बाप कोई पेरेंट्स ये महसूस करें कि उनकी जो औलाद है वो और लोगों की मोहब्बत को ज्यादा महसूस करती है मगर अपनी माँ की मोहब्बत को कम महसूस करती है अपने बाप की मोहब्बत को कम महसूस करती है तो ये बात माँ बाप को बहुत तकलीफ हो जाती है माँ बाप तो फिर भी हमसे कुछ एक्सपेक्ट करते हैं लेकिन अल्लाह को अपने बंदों से क्या एक्सपेक्टेशन है अल्लाह को अपने बंधों से क्या क्या उम्मीद है हम अल्लाह ताला की मोहब्बत के बदले उसको क्या दे पाते हैं और अल्लाह की मोहब्बत का हाल यह है कि ये जो सूरज रोज निकलता है ये चांद रोज निकलता है ये जो हवाएं चलती हैं, ये जो कुछ जमीन गल्ला उगाती है ये कुछ बारिश होती है और जो कुछ हो रहा है इस दुनिया में ये सब कुछ ये इसी वजह से तो है कि अल्लाह को अपने बंदों से प्यार है और इसीलिए अल्लाह ताला ने हमें जब अपने दरबार में खड़ा किया तो हमसे सबसे पहले तो यही जुमला आलमीन अब जितनी गहरे एहसास के साथ बंदा इसको कहेगा उतनी ही अच्छी उसकी नमाज होगी और जितनी अच्छी नमाज होगी उतनी अच्छी जिंदगी होगी अजूब अल्लाह ने तकलीफ बनाई है जिंदगी को अच्छा बनाना चाहते हो नमाज को अच्छा बनाने नमाज अच्छी नहीं बन पाएगी जिंदगी भी अच्छी नहीं बन पाएगी जो इस्लाम की हकीकत है पूरा इस्लाम उसका एक मॉडल है नमाज इस्लाम की हकीकत है तहारत पाक साफ रहना तहारत के बगैर नमाज नहीं होती इस्लाम की हकीकत है नजाकत साफ सुथरा रहना नमाज के लिए जरूरी है इस्लाम की हकीकत है कंसंट्रेशन यक्षसू के साथ ध्यान जमाना उस काम पर जो कर रहे हो नमाज में इसकी बेहतरीन रख का मौका मिलता है इस्लाम की हकीकत है इज्तमीत इतिहाद डिसिप्लिन नजमो जब्त क्या इस नमाज से बेहतर कोई है तरीका डिसिप्लिन सीखने का यह अलग बात है कि रह गई रसम आजा रूह जलाली न रही हम नमाज पढ़ रहे हैं मगर उससे चीजें नहीं सीख रहे हैं तो ये नमाज का कसूर नहीं है यह हमारा कसूर इतना इतिहाद दुनिया में कहीं सोचा ही नहीं जा सकता जैसी नमाज जमात में होता है कोई सोच ही नहीं सकता कि तो हमने अपने में से किसी एक को जो अच्छा कुरान पढ़ सकता है क्वालिफिकेशन भी किया जो अल्लाह की किताब अच्छे पढ़ सकता है जो अल्लाह की किताब को ज्यादा समझता है उसको हमने अपना रहनुमा बना लिया इमाम बना लिया खड़े पूछा अब हम हमारा रुकू उतना ही होगा जितना उसका रुकू होगा हमारा सजदा उतना ही होगा हमें रहा है लम्बा सज्जा करने का इमाम ने मुख्तर सज्जा किया हम उसकी एक ही करें चाहे हम अगर उसके बाद हम पढ़े रहे सजे में चाहे जितना रोते रहे नमाज तो हमारी खराब हो इसलिए कि हमने रिज्तेमाल सीखी इमाम से भी तो गलती हो सकती इस दुनिया में एक से गलती हो सकती है इस लेकिन अपनी गलती अपने इमाम की गलती को दूर करने का तरीका क्या सिखाया अल्लाह ना? कि कितना खूबसूरत तरीका सिखाया इससे सिर्फ इतना कह दो पीछे से तो सुबह अल्लाह बस अभी पोस्टर छापो न मजमून लिखो तो न ग्रुप बनाओ न सैलरी कम करो न ये करो न वो करो बल्कि पीछे से चाहो सुभाग अल्लाह इमाम को तो भी ये बताया गया कि जैसे ही पीछे से तुम कहे सुभाग अल्लाह तो इमाम सौरभ ये सोचता है कि इस वक्त ये बात क्यों कही जा रही है कि गलती से पाप से चल इसका रेलिवेंस क्या है इस वक्त जो मुझे किसी ने याद दिलाया कि गलती से पाक से सल्लाह है तो इमाम को तो फौरन मैसेज चला गया कि मुझसे कोई तो गलती जरूर हुई है कभी कोई पीछे से कह रहा है कि गलती से पाप सल्ला सल्लाह और इमाम ने फौरन अपनी गलती ढूंढ ली मुझसे तो सलाह गलती हुई सबके सामने इमाम ने ऐतराज किया कि मुझसे तो गलती हुई और उसने दो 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 सज्जे बढ़ाकर अंदाजी माफी मांगी कितना इतिहास सिखाया गया कि आम नमाजी अगर ये कहते हैं कि गलती इमाम साहब आपसे हुई है आप जो सज्जे कीजिए हम क्यों तो करें गलती आप करें और सजा हम भी सकते हम लोग बैठे तमाशा देख रहे हैं आप अकेले जो नहीं जी सजे थे लेकिन नहीं ये ये मिजाज नहीं है उम्मत मिजाज उम्मत तो ये बनाया गया है कि गलती जिससे हो उसको तो अकेला मत छोड़ो सब मिलकर कहो अल्लाह माफ कर पता नहीं हमारी किसी बसलस की वजह से इमाम का जहन भटक गया क्योंकि मुक्दियों के बसलसों का असर इमाम के कल पर पड़ता है ऐसा इशारा किया है मोहम्मद सही जना मोहम्मद तो हर मुक्दी समझ रहा है कि शायद ये गलती मेरी नहसत से हुई, शायद मेरी वजह से हुई, हम सब माफी मांगते हैं कैसा इतिहाद कैसा जोड़ हमें किसी और चीज ये सब सीखने के लिए बाहर जाने की जरूरत नहीं है हम अपने दीन की असल हकीसत पर वापस आए और अपने दीन की एक एक काम की हिकमतों को समझें। मेरे वाले हैं। इस बात को बहुत बयान फरमाते थे कि इस नमाज में पूरा इस्लाम है आंखों पर कंट्रोल नमाज में बस है उसकी कानों पर कंट्रोल नमाज में बश् है उसकी जुबान पे काबू नमाज में बश् है उसकी दिल क्या सोचे क्या महसूस करे नमाज में मशी वक्त की पाबंदी नमाज में मश है उसकी पूरा इस्लाम इस्लाम हम लोगों ने जिंदगी से अलग कर दिया है मेरे भाइयों जिंदगी से अलग कर दिया है अपने दीन को दीन शक्लों का नाम रह गया उससे वो वो वही और वो खुशबू वो महकर वो पैगाम और वो रूह नहीं ले पा रहे हम न नमाज ना से न जकात से नोजे से न हज से जाहिर आमाल तो कर रहे हैं लेकिन आमाल के अंदर के जो एसेंस है आमाल के अंदर की जो रूह है वो अक्सर हम हमारे में वादे नहीं हो पा रहे और हम उसका ध्यान जमाए कर रहे हैं ये जो ईमान आमाल के अंदर की जो रूह है उसका ध्यान जमा नहीं तो ईमान और एहत कहते हैं शरीय की इतना जिस अमल की जो रूह है जिस अमल का, का जो असल फायदा है जिस अमल का जो असल पैगाम और मैसेज है जिस अमल की जो असल हमत है उस अमल का उस नतीजे और फायदे का ध्यान जमा कर वो काम करोगे तो वो चीज हासिल होगी रोजा रोजे का खास, खास मकसद है तकवा क्योंकि रोजे में यही तो तकवा कहते किसको है अपने को तो थामे रखना अपने को तो रोके रखना अपने को तो रोके रखना उसी को तो तकवा कहते हैं और सुबह के शाम तक रोजे में क्या होता है अब को रोके रखना कितनी चीजें जायज थी लेकिन उनसे हम अपने को रोके रखते हैं अब अगर कोई शख्स रोजा रखे इस इरादे से कि मैं अपने को रोके रखूंगा इस इस इस, इस वर्ष के लिए रोजा रख रहा हूं, तो इंशाल्लाह उसका फर्म भी अदा होगा और ये फायदा भी उसको हासिल होगा हम सिर्फ फर्द की अदायगी के कहते हैं उसका असल फायदे की नीयत शायद हमें से बहुत से लोग नहीं करते इसलिए उसका पूरा फायदा हासिल नहीं होता रोजे कितनी मतलब रमजान की हम रख चुके तकड़ा हमने से बहुत कम को मिल पाया अक्सर मेरी जबान से जुमला निकलता है इस जमाने के गैर मुस्लिम ही कि हमको शिकायत नहीं है कि इस्लाम को वो ठीक से समझ नहीं रहे हैं हमें तो इस बात का रोना है कि हम इस जमाने के जो मुसलमान हैं वो भी इस्लाम को ठीक से नहीं समझ पा रहे है।, है क्या इस्लाम वो अल्लाह ताला की तरफ से एक बंदों के लिए कुछ जंजीरें हैं दूर एंड डोंट की लंबी चौड़ी फेहरिश है पाबंदियों की कुछ कुछ अजीब गरीब किस्म की बेड़िया है जो डाल दी गई है इस्लाम ये है आजकल आमतौर पर तो हमारा नौजवान और आमतौर पर तो ये समझता है और आदमी सोचता है कि बहुत मुश्किल है और पचास सात साल की उम्र से पहले तो बहुत ही मुश्किल है पहले अच्छी तरह बड़ा दुनिया को एंजॉय करने उसके बाद जाएंगे हज करने और वहां से वापस आकर बिल्कुल दीदार बन जाएंगे जब घर वाले हमको अपने घर में ज्यादा नहीं छेड़ने देंगे क्योंकि तो बूढ़े लोग आमतौर तो पर नहीं अच्छे देते घर में लोगों को तब हम मस्जिद में ज्यादा वक्त उधारेंगे तब जींदार बन जाएंगे इस्लाम का रिटायर्ड लोगों की के लिए आया है इस्लाम का रिजेक्टेड और रिजेक्टेड लोगों के लिए आया है इस्लाम का उन लोगों का कोई शेल्टर है जो दुनिया में फेल हो गए हो बहुत चुपके हुए सवाल हैं बहुत चुपते हुए सवाल क्या उनके लिए तो रेफ्यूजी सेंटर है वो कुछ दुनिया में नाकाम हो गए घर में नाकाम हो गए बिजनेस में नाकाम हो गए तो चले इस्लाम की तरफ अल्लाह ताला इन गलतफहमियों से हम खुद भी हमको भी निकाले और हमसे हजारों लाखों लोगों की ये गलतफहमियां दूर कराए इंसान जितनी खूबसूरत जिंदगी इस दुनिया में गुजार सकता है इंतहाई हसीन व जमीन इंतहाई फित्री इंतहाई खूबसूरत इंतहाई एट्रेक्टिव इंतहाई ऑर्गेनाइज इस्लाम उस जिंदगी का नाम है अपने बड़ों का अदब करना ये इंसान की फितरी, फितर फितरत से तकाज़ा है इंसान ये इस्लाम सिखाता है सच बोलना इंसान इसको पसंद करता है यही इस्लाम सिखाता है साफ सुथरा रहना यही फितरत पसंद करती है यही इस्लाम सिखाता है हया और शर्म हिजाब यही इंसान की फितरत पसंद करती है यही इस्लाम सिखाता है शायद मेरी जबान से वो सुना होगा कभी आपने पिछले किसी नशीस में पता नहीं क्यों इस वक्त मुझे याद आ रहा है कि एक अमेरिकन लड़की ने हवाई जहाज में जो सर्विस करती थी मुझसे एक सवाल किया पर्दे के बारे में एक सफर के दौरान उसी जमाने में अमेरिका में एक बहुत दिलचस्प केस चला था और केस ये था कि कोई साहब अपने बीस में एक लाख अस्सी हजार डॉलर के और डायमंडे पे रंग किया और, और आस ही पास उनकी अपार्टमेंट था उन्होंने गाड़ी पार की और डेरे के ऊपर से ऊपर से झाकर देखने लगे की बड़े वृक्ष के साथ क्या होता है वही हुआ था वही हुआ जो होना था वो दूसरे साथ गुजरे उन्होंने देखा कि भाई तो बहुत गोल्डन चांस है उन्होंने जल्दी से गाड़ी रोकी वो उठाया भागे लेकर उसने गाड़ी का नंबर नोट कर लिया पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया जल्दी वो अरेस्ट कर लिए गए के। कोर्ट ऑफ लॉ में जो तो अमेरिकन हाई कोर्ट टेक्स स्टेट का केस था ये तो वहां पर जो जजमेंट हुआ वो बहुत ही दिलचस्प था जब उस लड़की ने पर्दे के बारे में मुझसे सवाल किया तो मैंने कहा कि थोड़ा पेशेंटली सुनिएगा मेरा जवाब आखिर में आप समझ पाएंगे कि क्या अवेलेब है आपके ही मुल्क में होने वाले केस की स्टोरी मैंने पढ़ी अभी और वो मैं आपको याद दिलाना चाह रहा हूँ जजमेंट ये था कि असल मुजरिम वो नहीं है जिसने के उस ब्रिस्केश को उठाया है असल मुजरिम वो है जिसने ब्रिशकेश को चौराहे पर खुला हुआ रखा इसलिए कि जो चीज सेक्र अंदाज से रखी जानी चाहिए जिस चीज को तो प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए जब आप उसको ओपनली रख दोगे तो यूं वहां पर गिल्टी। चुनाव के उन्होंने जो कोर्ट ने फैसला किया वो ये कि जिन साहब ने उसको रखा था उनको छह महीने की जेल गुड मेंटल ट्रीटमेंट इसलिए समथिंग इज लॉन्ग वरना वो बाहर रखा ही ना होता और जिन साहब ने उठाया था उनको जज ने कहा कि हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं रिकमेंड करते हैं कि वो अस्सी हजार डॉलर को वापस कर दे उसके साजुक मालिक को और बाकी जो एक लाख है उसमें से इतने परसेंट खुद रखे और इतने परसेंट किसी सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन को डोनेट कर तो जब ये मैं ब्याज बता चुका एक आध मिनट लगा उसको समझने में कि क्या ताल्लुक है उसके सवाल का और तो जब मैंने ये बात की कि इस्लाम एक लड़की को एक औरत को एक इंतहाई वैल्यूएबल बहुत पींटी बहुत प्रेशस बहुत खूबसूरत आज हिफाजत कीड़े मोती की तरह समझता है जिसकी हिफाजत इसको प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए जाहिर है कि जब कोई औरत अपने आप को बाहर चौराहे पर रख देगी और फिर किसी की खराब होगी तो अमेरिकन कोर्ट के अपने जजमेंट के मुताबिक, मुजरिफ वो नहीं होगा जो सीटी बजाएगा, बजायेगा वो होगा जो, जो बाहर निकलकर इन्वाइट करेगा तो आप मै सलाना क्या चाह रहा हूँ इस वक्त के तौर पर और एक रास्ता एक सबल मिला किस तरह इस्लाम को पेश किया जाना चाहिए तो वो सीरियस हो गई वो लड़की उसने कहा कि अब मेरे जहन में तो ऐसे कुछ और भी सवाल आते हैं मैं कुछ पूछना चाहती हूँ लेकिन अब वक्त नहीं है अब तो कराची उतरना है तो कराची ट्रेन गेर करने लगा था आपको उतरना है तो आप मुझे अपना फोन नंबर दीजिए कॉन्टेक्ट नंबर दीजिए मैं बात करती रहूंगी मैं मदीने में उस वक्त फंसा था तो मेरे एक पड़ोसी के पास फोन था उनका मैंने नंबर दे दिया अब ये तीन चार महीने तक उसके फोन आते रहे महीने में एक दो तो मरतबा और वो कुछ न कुछ पूछती रही आखिरी फोन जो आया उसमें उसने कहा मैं इस वक्त इस्लामिक सेंटर से बोल रहे शिकागो से और मैंने अभी अभी शहादा करना पढ़ा है इस्लाम कबूल किया है मेरा नाम फातिमा रखा गया दिखे दिखे है इस्लाम बहुत खूबसूरत तरीके से जिंदगी है इस्लाम बहुत बहुत ही महब्बत तरीके जिंदगी है कुछ हमसे समझने में कोताही हो रही है कुछ लोगों तक पहुंचा नहीं पा रहे हैं कुछ प्रोपेगेंडा उसके खिलाफ हो रहा है ये सब मिलकर इन लोगों के जहनों को खराब किया जा रहा है अल्लाह करे कि हम पहले खुद भी समझें खुद भी हमारा जो तस्वुर है दीन का वो हमारा जो दीन का जो तस्वुर है अल्लाह करे कि वो उस तरह उस मिजाज में ढल जाए जिस मिजाज में सईदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम लेकर जिस मिजाज से आपने सहाबा किराम को लिया था सहाबा के अलग अलग मिजाज थे और हर एक की मिजाज की रियायत करते हुए आप उनकी सलाहितों को इस्तेमाल करते थे अलग अलग मिजाज थे और कोई भी ये दावा नहीं कर सकता जो सारे साहबा का एक मिजाज था हर एक का अलग अलग मिजाज था क्या कोई बता सकता है कि शैजना अबूदर रिसारी का मिजाज और शैजना माविया और शैजना वनी का मिजाज एक था हजरत अबूदर का मिजाज बिल्कुल दूर निशाना था उनकी समझ में ही नहीं आता था कि लोग बिजनेस में लगे हुए उनकी समझ में नहीं आता था कि लोग पैसा चोका मारे उनको समझ में नहीं आता था, था कि लोग मकान क्यों बनाने लगे जहां खुशी ने मकान बनाना शुरू किया वो अपना लंबा सा डंडा लेके पहुंच जाते थे, थे और तोड़ जाते थे ये ये उनका मिजाज था कि दुनिया में ये सब करने के लिए हम लोग नहीं आए अगर ये सब अच्छा होता तो अल्लाह के रसूल ने किया होता अबू बकर ने किया होता वो ये कहा करते थे और हजरत उस्मान इस परेशानी में थे कि ये लाखों नौ मुस्लिम नए आए हैं मदीने में ये रोमन अम्पायर से आए हैं ये पर्सियन एम्पायर से आए हैं अगर इनसे हमने कहा कि अपनी लाइफ स्टाइल एकदम से बदलकर हम अरब अरबों की जो सादा जिंदगी थी उसको कबूल कर लो ओवर नाइट तो ये लोग इस्लाम से ही वापस चले जाए इसलिए थोड़ी इनकी रियायत करो खुद शरीयत के अंदर जहां तक गुंजाइश है उतनी इनको रियायत दो हम खुद नहीं बदलेंगे न मदीने का माशरा बदलेगा न सहाबा और सहाबियात बदलेंगे लेकिन इनको तो कम से कम इजाजत दो लेकिन ये भी उम्मत के सरदार और वो भी उम्मत के इमाम किसी की हिम्मत नहीं कि इनके बारे में कुछ जुमला कहेंगे हजरत खालिद बिन हो मैदान जिहाद के आदमी थे और हजरत हसलान शायर थे एक मरतबा जिम्मेदारी पड़ गई हजरत हसलान पर ये किले की हिफाजत की और जब एक औरत ने किले के अंदर से झांक कर देखा कि कोई यहूदी आ रहा है और बहुत खराब इरादों से आ रहा है तो हजरत हसान भी मुहाफिज थे हजरत हस्सान से उन्होंने कहा कि आगे बढ़कर इसको रुको तो हजरत हस्सान ने वहां भी शायराना जवाब दिया उन्होंने कहा कि अगर मैं इस काबिल होता इस काम का आदमी होता तो मैदान में न होता तो औरतों के पास क्यों होता मैं मुझसे नहीं होगा मुझसे तलवार नहीं चलेगी मैं नहीं इस काम का आदमी लेकिन सलाम हो उस औरत पर कि उसने एक जुमला हजरत हस्सान पर तफ़ी कर नहीं बोला एक लफ्ज नहीं कहा बल्कि फौरन समझ गई कि ये काम इस वक्त मुझे खुद करना पड़ेगा वो किले की पर एक बड़ा सा पत्थर लिया इंतजार किया और वो आदमी खास अंदाज से जिस तरह चला जाता है ऐसे मौके पर छुप छुप के रेंग, रेंग के, वो चल रहा था जब गुजरत में आया तो उसने पत्थर मारा और वो पत्थर सही ही निशाने पर लगा उस आदमी का सर फट गया वो वहीं मर गया और उस वक्त हजरत साफिया ने कहा कम ऐसी कम एक काम तो करो इसका सर काट के और उस तरफ दूर डाल आओ ताकि ये मैसेज तो जाए कि यहाँ कोई है हिफाजत करने वाला इतना तो काम कर दो अब तो मर गया ये अगर हम लोग होते तो क्या करते ये जुमला मैं खुद पूरा न करूँ तो अच्छा है मुझे जरा हिफाजत ऐसी वापस जाना है हम लोग अगर होते तो अल्लाह जाने कितनी सख्त नंबर करते दुर्दिल है बिल्कुल नामर्द है और बिल्कुल डर गया और बिल्कुल निकम्मा है और काहिल है और भागता है इससे इससे ये कहते और वो पता नहीं वो क्या कहते और इसी तरह मत टूट जाती वहाँ मिजाज साहबा ये था कि तो थोड़ा काम सड़ा आदमी नहीं कर सकता कोई नहीं मैं करूँगा उस वैक्यूम उस, उस को पूरा मैं करूंगा उसको पूरा सब लोग एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते थे सब लोग एक दूसरे को परफेक्ट बनाते थे इस तरह लोग एक दूसरे की मदद करके और एक उम्मत बनते थे पुलिस नहीं थी वहां पर काम घटीतने का रिवाज नहीं था कि करने का रिवाज नहीं था हिम्मत करने का रिवाज नहीं था इल्जाम लगाने का रिवाज नहीं था हिम्मत तोड़ने का रिवाज नहीं था, था। बल्कि एक दूसरे की कमी को दूर करने का रिवाज था एक कमी दूसरी कमी को पूरा करने का मिराज था ये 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 इससे हमत बनी थी और इससे एक खूबसूरत मुआरा बना था बहुत जमीन मुआशरा बना था हर एक आदमी मुतमिन था कि मुझसे कोई तो गलती होगी मेरा साथ ही ठीक कर देगा और मैंने जो शुरू में बात कही थी ये सब उनको मिला था से नमाज से नमाज से उन्होंने सीखा था कि गलती को ठीक कैसे किया जाता है किस्त भागन का कैसे बस शोर नहीं मचाया जाता इमाम से गलती हो गई, मुखरदी ने पीछे से सुबह अल्लाह कह दिया यानी इतनी सी बात कह दी कि गलती से पास सिर्फ फल्ला है इमाम को फौरन समझ में आ गया कि इस वक्त जो मुझसे कहा जा रहा है कि गलती से पास सिर्फ फल्ला है इसका मतलब यह है कि मुझसे कोई तो गलती हो गई है इमाम ने फौरन गलती मांग ली दो, दो सज्जे कर लिए और तो तब शरीक हो गए उम्मत में कोई नहीं बना आज अलग अलग है मिजाज अलग अलग है शराबियतें अलग अलग है तो ये तो हमेशा से था और हमेशा रहेगा और ये कोई एक प्रॉब्लम नहीं है बल्कि ये तो सिर्फ दिक्कत ये है कि इन अलग अलग सराहियतों को यज्जा करने वाले कम हो गए इनको इन मुख्तलिफ मोतियों को एक एक लड़ी में पिलो कर एक हसीन हार में तब्दील करने वाले वो उम्मत को मिल जाए फिर से तो, तो, तो ये उम्मत फिर इनशाला बाघो बहार बनेगी ये मिल जाए ये आसमान से नहीं गिरेंगे दुआ कर रहा हूँ हमने से हर एक को अपने अखलाक को बेहतर बनाना होगा हमने से हर एक को दिल में गुंजाइश बढ़ानी होगी हमने से हर एक को दूसरों के लिए एक एक्स्ट्रूव ढूंढना पड़ेगा दूसरों के लिए उद्र तलाश करना पड़ेगा आखिरी जुमला अपने लिए तो इंसान को उधर नहीं तलाश करनी चाहिए लेकिन दूसरों के लिए उधर तलाश करना चाहिए लेकिन हम लोग बिल्कुल उल्टा काम कर रहे हैं हम दूसरों के लिए कोई उधर तलाश करना तो दूर की बात है वो बेचारा अगर उधर पेश भी करे तो हम कानून करने को तैयार नहीं है और हम सब अपने अलूब के लिए हजारों उम्र हर वक्त रेडीमेड देड़ जेल में रखे ये हमारी ये हमारी कमजोरियां हैं अल्लाह ताला इनको दूर करने का हमको तो शैलीफाता फरमाए फिर तो देखिएगा इन ये अलग अलग अफराज अलग अलग जमातें अलग अलग तहरीकें अलग, अलग अलग मसलक अलग अलग मकत फिक्र ये सब एक उम्मत बन जाएंगे अब वक्त आ गया है कि एक उम्मत बनाई जाए ये खास वक्त है उम्मत बनाने का इसमें हर मुंह से बोल सोच समझ के निकलना चाहिए कि मेरा बोल ये उम्मत को जोड़ेगा या तोड़ेगा हर लफ्ज जो कलम से लिखा जाए सोच समझ के लिखा जाना चाहिए कि ये मेरा लफ्ज उम्मत को जोड़ेगा या तोड़ेगा उमत को बड़ी मुश्किल से बनाया था मोहम्मद रसूलुल्लाह ने उम्मत को तोड़ने वाला कोई भी अमल सबसे ज्यादा दुख पहुँचाता होगा अल्लाह के रसूल चलो को अल्लाह तारा ने पूरी उम्मत को जोड़ने वाले अखलाक وارضوا بجنتك وارباكك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين